सर्दियों की ठंडक और सूखी खांसी। चलिए इसे ठीक करने के कुछ घरेलू नुस्खे जानते हैं। एक, शहद और अदरक का मिश्रण बनाएं। थोड़ा शहद लें, उसमें अदरक का रस मिलाएं और एक चम्मच दिन में 3 बार लें। दो, तुलसी और लौंग की चाय पिएं। तुलसी के पत्ते और लौंग को पानी में उबालें और इसे गर्म गर्म पिएं। 3, गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करें। यह आपके गले की सूजन को कम करेगा और आराम देगा। 4, हल्दी दूध पिए। 1 गिलास गर्म दूध में 1 चुटकी हल्दी डालें और सोने से पहले पिएं। 5, स्टीम लें। गर्म पानी में कुछ बूंदें नीलगिरी तेल की डालें और स्टीम लें। इससे गले में राहत मिलेगी। दोस्तों, ये थे कुछ आसान और असरदार घरेलू नुस्खे सूखी खांसी के लिए।